दोस्तों लास्ट वीडियो में हमने बताया वैक्यूम लीक होने पर गाड़ियों में क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं। इस वीडियो में हम बताएंगे वैक्यूम लीक्स को कैसे चेक और ठीक करते हैं। थ्रॉटल बॉडी जहां इंटेक मैनिफोल्ड से जुड़ता है वहां के सील को चेक करें। थ्रॉटल शाफ्ट सील की जांच करें। सील खराब है तो हवा लीक हो सकती है। इंटेक मैनिफोल्ड को चेक करें। रबर या प्लास्टिक के बूट्स में क्रैक हो सकते हैं। सुनिश्चित करें कि थ्रॉटल बॉडी को सुरक्षित रखने वाले क्लैंप्स टाइट है। मैप सेंसर को चेक करें। अगर मैप सेंसर की वैक्यूम लाइन लूज या टूटी हुई है तो गलत रीडिंग दे सकती है, जिससे रफ आइडलिंग या पिकअप लेते समय हिचकिचाहट हो सकती है। पीवीसी वैल्व या क्रैंक केस वेंटिलेशन होज लूज होने से एयर प्रेशर का बैलेंस प्रभावित होता है, जिससे एयर फ्यूल मिक्सचर में गड़बड़ी हो सकती है, तो इनकी भी जांच करें। इवैप सिस्टम में मौजूद चारकोल कैनिस्टर से थ्रॉटल बॉडी तक जाने वाले होजेस टूट जाते हैं, जो वैक्यूम लीक के कारण बनते हैं। होजेस की जांच करें। एयर आइडल कंट्रोल वैल्व को चेक करके सुनिश्चित करें कि वैल्व ठीक से काम कर रहा है और गैस्केट्स या सील बरकरार है। वैक्यूम लीक्स का पता कैसे करें? पहला तरीका, इंजन आइडल रहने के दौरान इन पार्ट्स के आसपास कार्बन क्लीनर या स्टार्टर फ्लूइड स्प्रे करें। आरपीएम में बदलाव लीक्स का संकेत देता है। दूसरा तरीका, इंटेक सिस्टम में धुआं पंप करें। धुआं निकलने से लीकेज के स्थान का पता चलता है। अधिक जानकारी के लिए कमेंट कर सकते हैं। टू व्हीलर से रिलेटेड ट्रेनिंग और टेक्निकल वीडियोस डेली देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।